नपवा लिखो, हम कपड़ा लेके आई थी। वीडियो देखो, इन्होंने ये खुदनी खांसी से ना कोठी बनवा ली, लेंटर चल रहा है आपके सामने। अरे यार निहुर काहे गए हो यार? ओए खसिया हो बाऊ का बताई। खसिया बदी नहीं सही वो यही आओ। बाकी खुदनी खांसी देख। अरे यार तुम्हार खसिया तो हम तो परेशान हो गए। मास्टर तुम्हें कौन डॉक्टर बताओ? अरे यार काम करो ना बैठो यार ना जल्दी मापो जल्दी। चल जल्दी आओ। अरे यार तोहार तो यार उड़ा करत हो। आओ कवन मेर तोहार खास। अरे नीचवा कहाँ आए घुसर गए यार? हमारे से समझा में नहीं जा पाई। अरे तू जाओ यार, तू चला जाओ, तोहार ना पाई तो काम खराब हुआ। अरे फिर से गए